दोस्तों व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन को कैसे ऑन करेंगे अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई मैसेज कर रहा है लेकिन उस मैसेज का आपको पता नहीं चल रहा, आपके व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन ऑन नहीं है। तो आज की इस वीडियोस में यही बताएंगे व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन को आप कैसे ऑन कर सकते हैं। चलिए इसके लिए व्हाट्सएप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद थ्री लाइन पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद सेटिंग्स वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद स्क्रॉल कर यहाँ पर नोटिफिकेशन वाली सेटिंग्स पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन टोन की सेटिंग्स मिल जाएगी। यहीं पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों क्लासिक थीम्स का। चलिए क्लासिक थीम्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन्स आ जाएंगी। जिस भी टोन्स को आप लगाना चाहते हैं अपने व्हाट्सएप नोटिफिकेशन टोन पर, उस टोन को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है।